तो टमाटर लेके नहीं जाते हैं, यहीं रोड पर छोड़ देते हैं। तो इस समस्या का भी निदान होना चाहिए। उसको स्टोर करने के लिए, इसलिए और यहाँ आपके जो चौहाने साहब हैं उनकी भी मैं प्रशंसा करता हूँ कि वो विश्वविद्यालय के सारे एक्टिविटी में लगे रहते हैं, परिवार का पालन पाल करता है। तो इस देश के आप मालिक हैं, आप ही के उपजाने से, आप ही के द्वारा फसल आने से पूरा देश और दुनिया का पेट भरता है। इसलिए आपको एक सुपरिटी कॉम्प्लेक्स में जीना चाहिए।